अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस भी अपॉन यू। यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको एक कोटा अदंत बकरा बताने वाला हूँ जो अवेलेबल है फॉर सेल। हैंडसम गोट फार्म, गुजरात, जूनागढ़। आरिफ भाई का बकरा है। आरिफ भाई का नंबर मैंने वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए। और बकरे की डिटेल्स कुछ इस तरह से है। ये माशाल्लाह से अभी अदंत बच्चा है। ये 7 से 8 महीने का है और 7 से 8 महीने में ही इसके हाइट 33 टू 34 इंच इसके हाइट है। तो माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त तैयार फुल हेल्थी बकरा है और अगले साल धमाल मचाने वाला बकरा है। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है इसकी प्राइसिंग और ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स के लिए जल्द से जल्द आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए 8128017017 पर, और इसकी ट्रांसपोर्टेशन और प्राइसिंग डिटेल्स आप आरिफ भाई से लीजिए। एंड आरिफ भाई हैंडसम गोट फार्म से इसी तरह के क्वालिटी बकरे प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा भी और भी कोई भी आपकी रिक्वायरमेंट हो तो आप आरिफ भाई को कांटेक्ट कर सकते हैं। मेवाटी बकरे भी टॉप क्वालिटी बकरियां भी प्रोवाइड करते हैं। उनके एक ब्रांच है अलवर राजस्थान में, हैंडसम गोट फार्म की, वहाँ से। तो ये जो भी भाई इंटरेस्टेड है जल्द से जल्द आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए और इसकी प्राइसिंग और ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स लीजिए। इसके अलावा चैनल पे प्राइस विनिंग कॉन्टेस्ट चल रहा है, उसमें भी हिस्सा लीजिए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है। तो बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, आपका फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अंटिल देन पीस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।